हेलो नमस्कार साथियों। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यूट्यूब पर बहुत से यूट्यूब वाले गलत फहमी का शिकार हो रहे हैं और बता रहे हैं कि आप एनटीपीसी टाइपिंग में हाफ मिस्टेक काउंट नहीं होगी या फुल मिस्टेक की होगी। तो ऐसा ही हमने एक जो 2015 वाली वैकेंसी थी उसका ये नोटिफिकेशन निकाला टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए। इसमें देखिए, इसमें साफ साफ स्पष्ट शब्दों में कह रखा है। पहले तो ये इनके अनुदेश पढ़ लो कि अभ्यर्थी रिपोर्टिंग टाइम से 7:30 बजे पहुंचना है, ठीक है। उसके बाद की यदि बात करें तो ये बताया रखा कि ई बुलावा प्रस्तुत किया जाना है, कम से कम एक मूल फोटो, वैध फोटो पहचान पत्र ये लेके जाना है, ठीक है। उसके बाद में है जो हमारे काम की बात है, ये देखो, टंकण परीक्षा अहरक पर प्रकृति की है जो अभ्यर्थी कंप्यूटर पर बिना सुधार और वर्तनी जांच सुविधा के अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट और हिंदी में 25 शब्द प्रति मिनट की गति से टंकण गति प्राप्त करेंगे। उन्हें पुनः अंतिम मेधा सूची के लिए विचार किया जाएगा। अर्थात बिना सुधार के मतलब बैक स्पेस को अपन काम में नहीं ले सकते, और वर्तनी जांच सुविधा मतलब हाईलाइट नहीं होगा, जो भी वर्ड होगा वो हाईलाइट नहीं होगा। और अंग्रेजी के लिए 30 वर्ड पर मिनट और हिंदी के लिए 25 वर्ड पर मिनट चाहिए, ठीक है। परीक्षण की अवधि 10 मिनट की होगी, जो कि पूर्वाह 9 बजे से प्रारंभ होगी। अभ्यर्थी को अपने चयनित भाषा हिंदी या अंग्रेजी में टंकण गति प्राप्त करनी होगी, ठीक है। 10 मिनट का अपना टाइपिंग स्किल टेस्ट है, ये आप सबको पता है। हिंदी में कृतिदेव एवं मंगल फॉन्ट उपयोग मिलेंगे। उसके बाद जैसा कि कौशल परीक्षण गति को निर्धारित करता है, अभ्यर्थी जो दिए गए अनुच्छेद को 10 मिनट में भीतर एक बार टंकण के बाद उस अनुच्छेद को दोबारा टंकण, मतलब एक बार आपका पैसेज कंप्लीट टाइप हो जाए उसके बाद पुनः आप इसी पैसेज को टाइपिंग करने लग जाओगे, ये इसमें स्पष्ट कह रखा है। और यदि उत्तीर्ण नहीं होते तो उन्हें टंकण कौशल में असफल माना जाएगा, ये तो आपको पता ही है। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से परीक्षार्थियों को शुभकामनाएं, ठीक है। अब अपने काम की बात आती है, वहाँ पे चलते हैं अपन तो, ठीक है। ये दे रखा कि द इवेल्यूशन 5 नंबर पे देखो, ये द evaluation of the passage typed the candidate will be done as follow. The mistake will be classified as full mistake and half mistake. 5% mistake of total word type according to total number of mistake will be calculated as, मतलब कुल जो अपने मिस्टेक होगी उनको इस प्रकार से काउंट किया जाएगा। इसमें स्पष्ट कह रखा है कि ये नंबर ऑफ फुल मिस्टेक बराबर नंबर ऑफ फुल मिस्टेक प्लस नंबर ऑफ हाफ मिस्टेक बाई 2, मतलब 2 हाफ मिस्टेक की 1 फुल मिस्टेक काउंट होगी, ठीक है। ये हमको पता ही है। आगे देखिए इसी हिसाब से, और 5% टोटल नंबर ऑफ 5% वर्ड टाइप इग्नोर है, मतलब 5% इग्नोर करेंगे। तो फॉर्मूला वो ये है, नंबर ऑफ टोटल वर्ड टाइप माइनस नंबर ऑफ मिस्टेक, जितनी मिस्टेक होगी उसको 10 गुना मल्टीप्लाई किया जाएगा, और जो जितने वर्ड हमने टाइप किए उनमें से ये घटाए जाएंगे और टाइम का भाग दिए जाएंगे। इसमें टाइम तो आपको पता है 10 मिनट का भाग देंगे इसमें, ठीक है। तो ये आपकी मैं सोचता हूँ कि आपकी ये गलत फहमी दूर हो गई होगी कि हाफ मिस्टेक काउंट नहीं होगा। तो इसमें स्पष्ट 2015 वाली में स्पष्ट कह रखा है कि हाफ मिस्टेक काउंट होगा। और देख लीजिए, स्पेशल इंस्ट्रक्शन ऑफ कैंडिडेट अपियरिंग द टाइपिंग, ये CN 2015 वाली वैकेंसी का है, ठीक है। आशा करता हूँ आप सभी को ये समझ में आ गई होगी।